हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल के घर के बगल में एक लोहार रहता था और घर चलाने के लिए वो सारा दिन काम में लगा रहता था। लेकिन उसकी ये आदत थी कि मारने के लिए अगरचे हथौड़े को हवा में उठा लिया हो, लेकिन उसी वक्त अगर अजान की आवाज आ जाती तो मारने के बजाय तुरंत हथौड़े को जमीन पर रख के सारा काम बंद कर देता और कहता कि पहले नमाज पढ़ूंगा फिर काम करूंगा। और जब उसका इंतकाल हो गया तो एक ने ख्वाब देखा कि लोहार बड़ा खुश है। उसने पूछा कि क्या हाल है। उस लोहार ने जवाब दिया कि इमाम अहमद बिन हम्बल के नीचे वाला दर्जा मुझे मिल गया। उसने पूछा कि तुम्हारा तो इस कदर इल्म व अमल नहीं था, फिर कैसे मिल गया। मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि मैं अल्लाह के नाम का अदब करता था और अजान की आवाज सुनते ही नमाज के लिए काम बंद कर देता था।